السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد اللہ کا فضل و کرم اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان پر بیش بہا درود و سلام کہ ان اللہ تعالیٰ نے ہماری رہبری اور رہنمائی کے لیے علماء اور ان افراد کو رکھا ہے جو ہر ہمیشہ ہماری رہنمائی قرآن و سنت کی طرف کرتے ہیں. انہی علماء کی طرف یا انہی علماء میں سے وادی کشمیر کے ایک معروف اور سعودی عرب مدینہ یونیورسٹی سے پڑھے ہوئے ہمارے ایک مایا ناز استاد ظہر احمد شاہ المدنی حفظہ اللہ تعالی جو کسی علمی تعارف کے محتاج نہیں ہے, علمی حلقے میں وہ ایک معروف شخصیت ہے. میں نے غیروں کا جو غیر اہل سنہ والجماعت دیوبندی وغیرہ علماء ہے ان سے بھی ان کا نام جب وہ لیتے ہیں تو ادباً اور احتراماً نام لیتے ہیں. انہوں نے مختصراً کچھ گزارشات یا کچھ بیان فرمائے جس میں ابھی کا جو مسئلہ قربانی کا اور عید الاضحیٰ اس کا مسئلہ ہے کہ ان ایام میں ہم کیسے قربانی کریں گے. اس پر جب انہوں نے ان کی ویڈیو جو آئی اس پر بطخ پوری صاحب نے ایک سوال اور کچھ مطالبہ کیا ہے. پہلی بات یہ ہے کہ یہ بطخ پوری صاحب جو اپنے طبقے کے اندر اپنے علماء کے نزدیک ایک مردود شخص ہے, رحمت اللہ قاسمی جس پر اس نے پھر دجال نے جھوٹ بولا کہ میں نے اس سے بات کی ہے وغیرہ, یا یہ بولا کہ عوام کو دھوکہ دیا کہ اس نے میری توثیق کی ہے. لیکن رحمت اللہ قاسمی صاحب نے یہ بات بولی کہ یہ ہمارا بندہ نہیں ہے, اس کی کوئی علمی صلاحیت نہیں ہے. اور دوسری ایک آڈیو میں انہوں نے یہ بھی بولا کہ اس کو کوئی جانتا ہی نہیں ہے, اب یہی چیزیں یہ کرتا ہے تو اسی سے یہ لوگوں کو اپنا آپ جو ہے جانوانا چاہتا ہے. تو شہرت حاصل کرنے کے لیے یہ بطخ پوری صاحب جس کی علمی صلاحیت دو کوڑی کی بھی نہیں ہے, ہم نے اس کو بار بار جو ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کبھی یہ جو ہے لغت کے باب میں باغا, کبھی یہ اصول مناظرہ کے باب میں باغا, کبھی یہ بٹا مالو سے باغا, کبھی یہ کانیرا سے باغا, کبھی اس نے کہا میں بٹا مالو میں بات نہیں کروں گا, کبھی اس نے کہا کہ میں فون پہ بات نہیں کروں گا, ابھی اس کا نعرہ ہے کہ میں فون پہ بات نہیں کرتا, ابھی اس کا یہ بھی نعرہ ہے کہ یہ لکھا کے لائے, یہ وہ کرے, یہ ایسے کرے, تو باغتے وہ جا رہے ہیں. ہمارا مطالبہ ان سے بہت ٹائم تھا, عادل صاحب نے ان کے خلاف بہت ساری ویڈیوز دی, میں نے ویڈیوز دی کہ آپ اگر اپنی عوام کو دھوکہ یہ دیا کرتے تھے کہ دیکھو ہم حنفی ہیں, حالانکہ حنفیت کا آپ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں, میں نے بار بار وہ بولا ہے ملا علی قاری حنفی رحمہ اللہ تعالی, وہ آپ پر فتویٰ لگاتے ہیں اہل دیوبندیہ پر اور وہ کہتے ہیں ہم شر من الیہودی والنصارہ, یہ یہود و نصارہ سے بدتر ہے. حنفی الگ چیز ہے, دیوبندی الگ چیز ہے, دیوبندی حنفی نہیں ہوتا. تو ہم نے آپ سے مطالبہ کیا آپ سامنے آئے بات کریں, آپ خواہ مخواہ جو ہے چھوٹے بچوں کے ساتھ, کبھی کسی جرنلسٹ کے ساتھ, کسی کے ساتھ باتیں کیا کرتے تھے, تو اب ہمارے سامنے آنے کے لیے مختلف یا ہم سے پیچھے ہٹنے کے لیے مختلف ہیلے اور بہانے ڈھونڈ رہے ہیں.
अब चूंकि आपके पास कोई शोहरत का सामान नहीं है, इसलिए खामा खाकी ऐसी उधर उधर की बातें आप करते रहते हैं। अब आपने ज़ोहर अहमद शाह साहब के बारे में आपने कहा कि देखो, इसने तो कहा कि उलमा ऐसे बयान करते हैं। पहली दज्जालियत तुमने इसमें ये की कि तुमने ये तसव्वुर दिलाया लोगों को कि इनके नज़दीक सिर्फ कुरान और हदीस मंबा नहीं, बल्कि तुम्हारा ये नज़रिया है कि ये इजमा और कियास और बाकी दलाइल अशरिया के मुखालिफ है। तो ये तुम्हारी पहली दज्जालियत है, हालांकि हमने कभी ये बोला ही नहीं। मैंने बार बार तुम्हारे बंदों से, तुम्हारे असातिज़ा से, तुम्हारे उलमा से, मैंने उनको साबित करके दिया कि हम इजमा भी मानते हैं, कुरान से साबित है, हम किया से शरई जो उलमा ने हज़ारों सालों से जो है हमको बताया है, कुरान हदीस से हमको साबित है, हम वो करते हैं। तो तुम्हारा क्या नज़रिया है कि देखो इन इतना इजमा मानते हैं, न कियास मानते हैं, ना उलमा को मानते हैं, हालांकि हमारा ये कहना है जो कुरान कहता है, फसअलु अहला ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, लेकिन उसके बाद भी तुम पढ़ो बिल बय्यिनाति वज़्ज़ुबुर। हमने इत्तिबा का बोला था कि हम उलमा की बात करते हैं, लेकिन अहले ज़िक्र यहाँ भी जमा का सेगा कि अल्लाह ताला ने बोला उलमा से पूछो, तुम्हारा क्या मसला है, तुम्हारी क्या डिफरेंस है। असल में जिसका तुम दावा करते हो तो तुम हनफी भी नहीं, दावा क्या करते हो, दावा ये है कि हम किसी एक शख्स की तकलीद करते हैं जो देवबंदिया बोलते हैं, तो उस मसले में हम आपकी मुखालफत करते हैं, बाकी उलमा हम तो सलाफियत बोलते हैं। सलाफियत नाम किस चीज़ का है? सलाफियत तीन चीज़ है, एक तो कुरान और हदीस, ये दो मंबा है, बुनियाद है, लेकिन कुरान और हदीस को समझना, जैसे उलमा सलफ हम बोलते हैं, असलाफ बोलते हैं, उलमा इन असलाफ में पहले आते हैं सहाबा, फिर ताबईन, अतबाउत ताबईन वगैरह, मुहद्दिसीन, फुकहा, ये सब आते हैं। तो हमारा तो बुनियादी दावा यही है कि हम इनकी ही नज़र में कुरान हदीस को समझते हैं। अच्छा, आपने ज़ोहर अहमद शाह साहब की बात आपको समझ, आपके मुफ्तियों को नहीं आती है समझ, तो आपको क्या समझ आएगी? आपके एक मुफ्ती ने बोला था कि हम तालिबे इल्मी में उनसे सवाल करते हैं, वो तालिबे इल्म बनने के लायक नहीं है हमारे उलमा के, उनको पहले हमारे पास भेजो अपने मुफ्तियों को, हम उनको अच्छे से इंशाल्लाह पढ़ाएंगे, फिर उसके बाद एक दो साल उनको लग जाएंगे, फिर उसके बाद हम अपने उलमा से दरख्वास्त करेंगे कि इन मुफ्तियों को कुछ पढ़ा दो। चलिए, हम वहाँ नहीं जाते, इतनी सी बात बोलूँगा कि आपको बात समझ नहीं आई। हमने कहा जिस एक आलिम की, चाहे वो कोई भी हो, जिस आलिम की बात कुरान और हदीस के मुखालिफ साबित होगी, हम उस आलिम की बात को दीवार पर मार देते हैं। ये तो हमारा कहना नहीं, ये तो इमाम मालिक ने पढ़ाया कर, वो अपने दुरूस में पढ़ाया करते थे, जब मस्जिद नबी में दर्स दिया करते थे तब ये बात बोला करते थे। खामखा आपको दुश्मनी जो है अहलुल हदीस के ही साथ है, और आपका नज़रिया कि आपने कहा कुर्बानी वाजिब है, पहली बात, और हतमी आप ये कहते हो कि कुर्बानी वाजिब है। अभी यहाँ तक तो कहते रहते थे कि देखो चारों मसालिक जो है, चारों मजाहिब जो है वो हक पर है, बाकी का आपने देखा है नहीं, अहमद इब्न हंबल क्या बोलते हैं, इमाम मालिक क्या बोलते हैं, इमाम शाफई क्या बोलते हैं, हाँ बाकी का उनकी तरफ तो आप इल्तिफात ही नहीं करते। अच्छा, वो भी छोड़िए, हमने वहाँ मतलब आपको घसीटना ही नहीं है, आपकी उतनी औकात ही नहीं है, सिर्फ इतनी सी बात बोलूँगा कि अगर आपने दलाइल का मुतालबा आप कर रहे हैं, आप हमारे सामने आए, आप मुझसे बात करें, इंशाअल्लाह ताला आपको मुकम्मल दलाइल भी दिए जाएंगे और मुकम्मल आपके साथ बात भी होगी, और जो आप पे कर्जा था जिसकी बुनियाद पर आपने अपने ही मसलक को खैराबाद कह दी है, वो है तकबीर तहरीमा का मसाला। आपने कहा था कि मैं गुमराह देवबंदियाँ छोड़ दूंगा और अहलुस सुन्ना वल जमात अहलुल हदीस में से हो जाऊंगा अगर इन्होंने साबित कर दिया कि तकबीर तहरीमा का मसला, जिसका जवाब अल्हम्दुलिल्लाह आदिल साहब ने दे दिया। अब आप जो है अपने गुमराह फिरके को खैराबाद कह चुके हैं, हाँ वो मुझे पता है कि आप जो है वीडियो नहीं दे सकते उस मसले पर, या ऑडियो नहीं दे सकते, या आप सोशल मीडिया पर नहीं आ सकते, क्योंकि आपको अपनी इज्जत जो है प्यारी है अपने दीन और ईमान से, तो हम ऐसा आपसे कह सकते हैं, आप हमारे सामने आए, अच्छे से अल्हम्दुलिल्लाह बात होगी, आपका आपका और हमारा मसला ही क्या है, आपने तो कहा ना हम
मैं अपनी गुमराह देवबंदियत को छोड़ता हूँ और अहलुल हदीस बन जाऊँगा अगर आदिल साहब ये साबित किया, ये अहलुल हदीस ये चीज़ साबित कर दे। और आदिल साहब ने साबित कर दी, अब हमारे सामने आ जाए अल्हम्दुलिल्लाह और इंशाअल्लाह ताला हम आपके तमाम सवालात का जवाब दे देंगे। मुख्तसर में एक बात कहूँगा वो कि जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने कही थी कि हम और हमारे अहल खाना जो है एक एक घर जो है एक एक शात ज़िबह करता था अच्छा उससे क्या साबित हुआ? एक घर एक अहले खाना। अब एक अहले खाना आप कैसे समझेंगे? आपको तो अरबी आती नहीं, उसके लिए क्या करना पड़ता है? हम उसी चीज की तरफ जाते हैं जब हम कहते हैं कि दलाइल में से आपने दलाइल शरिया तो पढ़ी नहीं होंगी, दलाइल शरिया में उर्फ भी आता है, दलाइल शरिया में लुगत भी आती है और उसके मबाहिस क्या क्या है वो तो आपने कभी पढ़े भी नहीं होंगे। आपके असातिज़ा आपके नज़ीर कासमी साहब कलिमात को मुकसर कहते हैं, ठीक है? तो मैंने उनको पढ़ाया था मुकसर नहीं है सालिम है। तो आपकी तो बात ही नहीं, आपने तो कभी अभी उलूम पढ़े ही नहीं। आप अब पढ़ रहे हैं मुजफ्फर कासमी साहब के पास फोन पे बेसिक नहव और सर्फ। अभी अरबी में भाई 14 उलूम है, अभी आपको बहुत सारे उलूम पढ़ने हैं, फिर उसके बाद आपको समझ में आएगी कि आप ये अहले खाना का तर्जुमा कैसे समझेंगे। और आपकी जो बड़ी एक दलील थी ना, हम दलाइल का जवाब अभी नहीं मुकम्मल दे रहे, मैं ऐसी ही बातें आ रही है। आपने कहा फसल्ली लिरब्बिका वन्हर, नहर पता है किसको कहते हैं लुगत में? आप मेरे सामने आए मैं आपको पढ़ाऊंगा। अगर आप कहते हैं ना इससे वाजिब होना साबित होता है तो नहर कहते हैं ऊंट को, ये ऊंट के साथ मखसूस है, फिर तो करो कुर्बानी ऊंटों की। यहाँ ये जो है भेड़ और बकरियाँ क्यों ज़बह करते हो? अगर वाजिब है, इसी कुरान की आयत से वाजिब साबित होता है, वजूब साबित होता है, तो आप काम ये करें कि आप ऊंटों की कुर्बानी को वाजिब करके जो आपने दलाइल दी है इस आयत के तहत, तो वो कुर्बानी आप करें। इंशाअल्लाह ताला मैं आपके फ़ोन का मुंतज़िर रहूँगा, मैं आपकी कॉल का मुंतज़िर रहूँगा कि आप कॉल करें। अगर फ़ोन पर बात कर सकते तो फ़ोन पर, अगर उस पर डर है बात करने से तो सामने आपके बोले बात की जाएगी इंशाअल्लाह ताला। बात अगर आप चाहे कि नहीं फला होगा, ऐसे मार पड़ेगी, वो होगा ये होगा, जो आपको खदशा लगा रहता है, तो इंशाअल्लाह ताला उसका भी हमारे पास हल है। बात वन टू वन होगी, आप और मैं, आपका एक बंदा जो आपकी वीडियो उठाए, मेरा एक बंदा जो वीडियो उठाए, इंशाअल्लाह ताला बिना किसी कटिंग के बिना किसी एडिटिंग के हम वीडियो दोनों तरफ से जो है अपलोड कर देंगे। मैं आज 21 तारीख को आपको दावत दे रहा हूं कि आप मेरे से बात करें इंशाअल्लाह ताला, बाकी मैं आपको वही दलाइल दूंगा। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दु लिल्लाहि रब्बिल आलमीन।